हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब लोग? आई होप ऑल ऑफ यू डूइंग वेल एंड फाइन। आई वेलकम यू ऑल इन अवर नेक्स्ट सेशन ऑफ आईएनएमओ फ्लैशबैक सीरीज। सो गाइस, इन दिस सीरीज वी आर सॉल्विंग प्रीवियस ईयर आईएनएमओ क्वेश्चंस, वन क्वेश्चन इन ईच वीडियो, एंड वी स्टार्टेड विद द ईयर 2000, एंड सो फार वी हैव कम्प्लीटली डन टिल 2014, एंड विद दिस वीडियो टुडे वी विल बी कम्प्लीटिंग टिल 2015। सो 16 ईयर्स के पेपर हो जाएंगे विद दिस वीडियो टुडे। ओके, सो गाइस, इन दिस video we are going to solve the last and the sixth question of INMO 2015. The question is based on combinatorics, वो देखते हैं अभी थोड़ी देर में। ओके, सो विदाउट एनी डिले स्टार्ट करते हैं, बट बिफोर दैट लेट मी इंट्रोड्यूस माई सेल्फ। माई नेम इज लोहित जिंदल। आई हैव डन माई बी टेक फ्रॉम आई आई टी बॉम्बे एंड आई बिन टीचिंग मैथमेटिक्स फॉर द पास्ट 9+ ईयर्स फॉर वेरियस कॉम्पिटिशन एग्जाम्स लाइक आई आई टी जेई, मैथमेटिक्स ओलंपियाड एंड के वी पीवेट एक्सेट्रा। ओके, सो लेट अस सी द क्वेश्चन गाइज। टाइम नहीं लगाएंगे इसमें कुछ, ठीक है? इट्स अ क्वाइट अ गुड इंटरेस्टिंग क्वेश्चन एंड सिंपल ऑल्सो। सो गाइज, दिस इज अ क्वेश्चन, लेट मी रीड इट आउट एंड देन यू कैन पॉज द वीडियो एंड यू नो अटेम्प्ट दिस क्वेश्चन फर्स्ट बिफोर सॉल्विंग द बिफोर वॉचिंग द वीडियो। सो क्वेश्चन इज, फ्रॉम अ सेट ऑफ 11 स्क्वायर इंटीजर्स, आपके पास 11 स्क्वायर इंटीजर्स हैं ऑलरेडी, शो दैट वन कैन चूज सिक्स नंबर्स, जो सिक्स स्क्वायर्स में उन 11 होल स्क्वायर्स में से कोई छह आप चूज कर सकते हो, सच दैट ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर इज कॉन्ग्रुएंट टू डी स्क्वायर प्लस ई स्क्वायर प्लस एफ स्क्वायर मॉड 12। That is your question. Okay. So again, guys, I'll ask you again, please pause this video here and give this a question, a good attempt. And then after that, please then watch the solution so that you get the most out of this. Okay. All right. I hope guys sabne attempt kar liya is question ko and the approach is quite easy for this. Let us discuss then. Guys, pehle focus karte hain ki kisi bhi square ka remainder hota kya hai agar 12 se aap divide karte ho, right? Let us understand guys, if you see any number n, that is congruent to 0 plus minus 1 plus minus 2 plus minus 3 plus minus 4 and plus minus 5 and 6 mod 12, right? So plus 6 and minus 6 is the same thing, so 6 to ek hi bar aayega. So these are the different remainders that you'll get when you divide it by 12, hai na? Now, if you square it, square those integers, see क्या मिलते हैं, क्या क्या remainders, possible remainders मिलेंगे। तो 0 का square 0 आया, plus minus 1 का square 1 आ जाएगा, plus minus 2 square is 4, plus minus 3 square is 9. Now, I guess the further terms will give you the same remainder. How? 4 का square 16 आएगा, 16 means 4 plus 4 only, ठीक है? Plus minus 5 का square 25, 25 मतलब 24 plus 1, so one remainder वो already counted है, 6 का square is 36, so 36 is a multiple of 12, so 0. So these are the four remainders. So guys, this is the interesting thing, that for any perfect square you can get only four possible remainders, 0, 1, 4 and 9 when divided by 12 or mod 12, right? That is the concept. Now guys, very interestingly, we can apply pigeonhole principle to this question in quite a simplified manner so that you'll get the answer. So guys, what we'll assume is, let's see, let's assume there are four remainders. There are four remainders, right? 0, 1, 4 and 9. So 0, 1, 4 and 9. Consider them to be holes, right? These are your holes, let's say. And A se leke, like 11 integers are there. 11 whole squares are there. 11 square integers are there. Consider them to be pigeons, right? Consider them to be pigeons. And these are as your holes of remainders 0, 1, 4, right? 0, 1, 4, and 9. These are your four possible different holes. And in ke andar aapko 11 integers ko adjust karna hai, right? Now guys, simply by pigeonhole principle, yahan pe to, dekho, agar aapke paas 5 integers bhi hote, 5 pigeons hote, to bhi aap kehte na ki kam se kam kisi ek hole mein to 2 pigeons aayenge. At least one hole out of these four will have 2 pigeons. But since you have 11 pigeons here, now, right, you have 11 square integers and you have to plug them into one of these four. Everyone has to be put in one of these four bags or holes, right? So can I say by PHP at least one of the holes, one of the remainder, aise bol sakte hain, one of the remainder here will have
two integers, two square integers, right? ये बोल सकता हूं ना, किसी एक रिमाइंडर, किसी कम से कम किसी एक बॉक्स के अंदर तो दो आएंगे ही आएंगे, है ना, होना ही पड़ेगा। क्योंकि अगर आप मिनिमम केस में सब में कोई एक एक नंबर डाल भी दिया, देन यू आर लेफ्ट विद, स्टिल यू आर लेफ्ट विद एट, नो सॉरी, सेवन, सेवन में से किसी एक में तो दो डालने पड़ेंगे ना आपको कम से कम, है ना। एटलीस्ट दिस इज व्हाट वी कैन से बाय पीएचपी, एटलीस्ट वन ऑफ द रिमाइंडर विल हैव टू स्क्वायर इंटीजर्स इनसाइड दैट बैग, राइट। सो लेट देम बी ए एंड डी, राइट। अगर दो नंबर, दो होल स्क्वायर्स हैं, उनका रिमाइंडर सेम है, इसका मतलब है ना किसी एक रिमाइंडर के अंडर आ रहे हैं दोनों, दैट इंप्लाइज टेक देम टू बी ए स्क्वायर इज कॉन्ग्रुएंट टू डी स्क्वायर मॉड 12, ये मतलब हुआ, दैट दैट बी क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है। उनको ए स्क्वायर और डी स्क्वायर में नाम दे रहा हूं। नाउ नेक्स्ट टाइम, नाउ आफ्टर दोज, अब उन दो को रिमूव कर दो, राइट। नाउ रिमूव दोज टू, ठीक है। अब आपके पास कितने बचे हुए हैं, यू स्टिल हैव नाइन स्क्वायर इंटीजर्स, है ना। देन रिमूव द टू, फर्स्ट स्टेप पे क्या किया आपने, बाय पीएचपी दो हैं, सो रिमूव दोज टू, है ना। नाउ सेकंड केस, अगेन बाय पीएचपी, सिंस यू हैव नाइन लेफ्ट, है ना, रिमूविंग दोज टू, नाइन स्क्वायर इंटीजर्स लेफ्ट, नाइन स्क्वायर इंटीजर्स आर लेफ्ट, ठीक है। नाउ बाय पीएचपी अगेन, क्योंकि आपके पास चार बैग्स हैं, चार तरह के रिमाइंडर हैं और नाइन स्क्वायर इंटीजर्स हैं, एटलीस्ट अगेन ये आपके पास आएगा, एटलीस्ट वन ऑफ द बैग और होल, वन ऑफ द होल विल हैव एटलीस्ट, लिखना था यहां पे भी, है ना, चलो वो भी एक ही बात, एटलीस्ट वन ऑफ द होल विल हैव एटलीस्ट टू स्क्वायर इंटीजर्स और टू पिजन्स बाय दैट लॉजिक, है ना। सो अगेन लेट देम बी बी स्क्वायर एंड ई स्क्वायर, देन दोज टू विल हैव द सेम रिमाइंडर, बी स्क्वायर इज कॉन्ग्रुएंट टू ई स्क्वायर मॉट 12, दैट मीन्स लेट दैट बी क्वेश्चन नंबर टू। नाउ वॉट विल हैपन, रिमूव दोज टू, नाउ रिमूव दोज टू नंबर्स, नाउ हाउ मेनी आर लेफ्ट, सेवन स्क्वायर इंटीजर्स आर लेफ्ट, राइट, सेवन स्क्वायर इंटीजर्स आर लेफ्ट। नाउ अगेन अप्लाई द पीएचपी अगेन गाइस, ठीक है। नाउ योर क्वेश्चन इज डन बेसिकली, नाउ अगेन अप्लाई, सो यू हैव गॉट द जिस्ट ऑफ दिस, है ना। अगेन बाय पीएचपी, पिजन होल प्रिंसिपल, क्योंकि सेवन पिजन्स हैं आपके पास और फोर होल्स हैं, है ना। टिल देखो, अगर पांच भी होते इवन आफ्टर दिस स्टेप, एक्चुअली इस क्वेश्चन में अगर आपको नाइन से भी शुरू करते हैं ना, तो भी आपका दो बार करने के बाद फाइव पिजन्स रहते, फाइव पिजन्स फोर होल्स, एंड स्टिल देन यू वुड हैव सेड कि किसी एक होल के अंदर दो पिजन्स आएंगे, तब भी हो जाता, ये तो उससे ज्यादा केसेस ही दे रहे हैं। सो अगेन विद सेवन पिजन्स यू हैव एटलीस्ट, अगेन बाय पिजन होल प्रिंसिपल यू कैन से एटलीस्ट वन ऑफ द होल will have at least two pigeons again, right? Which will give you, and okay, थोड़ा सा मैं scroll down कर लेता हूँ, okay? Which will give you that let's say c square is congruent to f square mod 12, right? Let that be third equation. That's it, guys. तो एडिंग वन टू एंड थ्री आई डू हेयर, एडिंग इक्वेशंस वन टू एंड थ्री, यू विल सिंपली गेट ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर इज कॉन्ग्रुएंट टू डी स्क्वायर प्लस ई स्क्वायर प्लस एफ स्क्वायर मॉड 12। सो बाय यूजिंग पीएचपी यू कैन से यू विल ऑलवेज बी एबल टू चूज ओवरऑल सच सिक्स सच नंबर्स, ओके, सो दैट द सम ऑफ द थ्री स्क्वायर्स इज कॉन्ग्रुएंट टू सम ऑफ द अदर थ्री, राइट। सो इतना इजी हो जाएगा आपका पिजन होल प्रिंसिपल की यूज से, राइट। सो गाइस डू कीप इट इन माइंड, अगर 11 की जगह 9 भी दिए होते, इफ यू वुड हैव 9 इंटीजर्स एज वेल, तो फर्स्ट टाइम के बाद क्या आता, 7 आता, फिर 7 के बाद 6, 6, 5 आ जाता, तो 5 में से भी दो तो आ ही जाते किसी एक सेम रिमाइंडर में, इवन देन दिस वुड हैव बीन ट्रू, राइट, क्वाइट इजीली। तो 11 तो आपको ज्यादा ही दे दिया उस हिसाब से, तो पक्का ही हो गया, राइट।
So guys, I hope you understand this application of pigeonhole principle here. Quite easy here, right? Straightforward, basic, bilkul hi basic wali uski application hai, right? So I hope guys, you guys learned something from this. And if you did guys, please like this video and subscribe to our channel so that you keep getting the constant updates, right? Fine guys, we'll see you in the next video. With this video, INMO 2015 is completed now. So far, we have completed the 16 years worth of papers now, guys. Okay? So 96 questions have already been posted. I think soon we will complete a century then, right? Okay, let us looking forward to it. So, dekhte hain, guys. In this next video, we'll start with the year 2016, right? Okay, guys. All the best then. We'll keep see you in the next video. Till then, keep practicing and all the best, guys. Take care. Bye-bye. Hello, students. Myself, Lohit Jindal, Mathematics Olympiad teacher here at Vedanta Olympiad School. सो गाइज मैं आप आज एक सेशन लेने की कोशिश कर रहा हूँ. लाइक आई एम ट्राइंग टू हैव अ सेशन हियर विच विल बेनिफिट बोथ द टाइप ऑफ स्टूडेंट्स, जो लोग ISI का प्रिपरेशन पहले से कर रहे हैं एंड फॉर द स्टूडेंट्स हु आर ऑलरेडी प्रिपेयरिंग फॉर JEE एंड ऑल, राइट? JEE एस्पायरेंट्स एंड ISI एस्पायरेंट्स दोनों के लिए टारगेटेड है ये वीडियो. गाइज आई एम वेरी हैप्पी टू टेल यू दैट वी आर लॉन्चिंग ISI बैच. ठीक है, ऑलरेडी अभय सर ने वीडियो पोस्ट किया था तो आपको आई गेस पता होगा पहले से. सो वी आर लॉन्चिंग दिस ISI UGA UGB 2023 बैच, ठीक है, फॉर दिस ईयर, राइट, विच इज गोइंग टू स्टार्ट फ्रॉम द 28th ऑफ नवंबर, राइट? द क्लासेस आर स्टार्टिंग फ्रॉम 28th ऑफ नवंबर. टोटल ऑफ फोर टीचर्स आर गोइंग टू टेक द सेशंस, नेमली अभय सर, मी, चेतन सर एंड सुरेंद्र सर. यू कैन सी अनदर द वीडियो बाय अभय सर टू गेट द कंप्लीट डिटेल्स, ठीक है. But we are focused on this session about how it can be helpful for JEE aspirant as well as ISI aspirant. ठीक है? So guys, देखो, ISI aspirant को सबसे पहले ये useful कैसे है? If a student is already preparing for ISI already, है ना? तो this course will first of all kind of you know give you a crash course kind of thing उन बच्चों के लिए जो ISI के लिए prepare कर रहे हैं. अगर उन्होंने सब कुछ कर रखा है, this course will give you a very good idea about how what type of questions does come in ISI, कैसे questions आते हैं, है ना, और उनकी practice हो जाएगी. And most importantly, उसके अंदर जो test होंगे इतने सारे, तो वो test के साथ आपकी practice हो जाएगी about how to give the ISI exam and how does it and what level it is at, right? तो वो testing practice is very very important, although वो दोनों के लिए important है. But since if some student is preparing for specifically ISI, it will be of utmost importance for him at least, right? Because he has not prepared for anything else. तो उसको इस exam में अगर focus करके रखा हो student ने जो ISI के ऊपर ही focused है, so this course might help him a lot, right? Because proper test होंगे तो test के साथ उसकी practice होगी, which will actually help in it in, him in him or her in actual exam, which is of utmost importance. एक तो ये बात होगी, है ना? तो उनके लिए इस sense में बहुत beneficial है. एंड इन द क्लासेज एटलीस्ट उनका रिविजन हो जाएगा, जो कुछ उनने कर रखा है ISI के प्रिपरेशन के लिए, तो उनका रिविजन बहुत अच्छा मिल जाएगा उनको, राइट? बिकॉज वी विल बी डूइंग मोस्टली क्वेश्चंस, थ्योरी पार्ट बहुत ज्यादा उसके ऊपर फोकस नहीं करेंगे एज सच, बिकॉज वी रियलाइज दे आर वेरी लेस टाइम एंड थ्योरी आप लोगों ने मेजरली कर रखी है इस टाइम पे, ठीक है? दैट इज बेसिकली द प्रीरिक्विजिट दैट यू शुड बी जनरली नोइंग द थ्योरी, ऑल्दो विल बी जस्ट स्किमिंग अबाउट द थ्योरी, बट आपको पता होनी चाहिए, राइट? दैट इज फॉर द ISI एस्पायरेंट्स. Whereas for the JEE aspirants, मैं आपको guys एक अच्छा सा मतलब एक बताना चाहूंगा कि ये एक एग्जाम है जिसके बारे में जनरली काफी लोगों को पता भी नहीं होता, है ना? एंड अदर देन दैट, JEE aspirants को फायदा क्या है, क्योंकि इसका सिलेबस कोई ज्यादा डिफरेंट नहीं है. ISI का सिलेबस इज नॉट एट ऑल मच डिफरेंट फ्रॉम JEE मैथ्स. रादर इस पेपर में तो सिर्फ मैथ्स ही आएगा, फिजिक्स केमिस्ट्री तो नहीं आएगी JEE aspirants के लिए, सिर्फ मैथ्स है, राइट? एंड हाउ इज इट यूजफुल, इट्स लाइक यू ब्रॉडनिंग योर होराइजंस, है ना? आप JEE के लिए भी प्रिपेयर कर रहे हो, आप साथ में अगर ये भी प्रिपेयर कर रहे हो, लेट से इसके अंदर अच्छा स्कोर आ जाता है, यू कैन एक्चुअली फिगर आउट कि हाँ, क्या पता आपको मैथ्स में इतना इंटरेस्ट है, यू माइट ऑप्ट फॉर दिस थिंग अगर आप इसमें सेलेक्ट हो रहे हो, राइट? अदर देन दैट, इट विल ऑल्सो हेल्प यू इन JEE एस्पेक्ट एज वेल, बिकॉज इसके अंदर हम इतने क्वेश्चन करेंगे, मैथड्स डिस्कस करेंगे, ऑल दोज मैथड्स एंड ऑल विल ऑल्सो बी बेनिफिशियल फॉर यू इन JEE एज वेल. वो मैथड्स तो सेम ही होंगे ना, मैथ्स तो मैथ्स है, है ना? सो द सिलेबस इज प्रीटी मच ओवरलैपिंग एंड मैं अभी नेक्स्ट स्लाइड्स के ऊपर आपको वही बताऊंगा कि सिलेबस किस तरह से ओवरलैप करता है ना? सो दैट आपको एक आइडिया मिल जाएगा. सो JEE aspirants को ज्यादा टाइम भी वेस्टेज नहीं होगा, बिकॉज इट इज एक्चुअली रेलिवेंट फॉर देम इन JEE एज वेल, तो उनके लिए टाइम वेस्टेज नहीं साबित होगा ये कोर्स, राइट? इफ दे आर ऑप्टिंग फॉर इट,
रादर वो आईएसआई के को भी एग्जाम को भी दे पाएंगे, बिकॉज उनको एक आइडिया लग जाएगा आप लोगों को कि आईएसआई में किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, है ना, और किस लेवल के क्वेश्चंस आते हैं. एंड गिविंग द टेस्ट एंड ऑल विल हेल्प यू इन बोथ द एस्पेक्ट्स, जेई एज वेल एज आईएसआई एग्जाम एज वेल, इफ यू आर गोइंग टू गिव इट. ओके, इट इज गोइंग टू स्टार्ट फ्रॉम 28th of November. तो गाइज मैं इसके टॉपिक वाइज वेटेज के ऊपर आ जाता हूँ. ऑल दो वेटेज के ऊपर हम बात नहीं करेंगे, आई एम जस्ट गोइंग टू टॉक अबाउट, बिकॉज वेटेज के ऊपर अभय सर ने वो वीडियो के अंदर बात की हुई है जो कोर्स का वीडियो है पहले सर ने जब अनाउंस किया था. बट आई एम ट्राइंग टू टॉक अबाउट द टॉपिक्स, जो टॉपिक्स आए हुए हैं वो आपके जेई के साथ कैसे मैच करते हैं, बिकॉज मोस्ट ऑफ यू गाइज मस्ट बी प्रिपेयरिंग फॉर जेई हु आर वॉचिंग दिस वीडियो, राइट. आई एम गोइंग टू सर्कल द टॉपिक्स बेसिकली बेसिकली जो जेई में नहीं है, बिकॉज जेई के अंदर जो टॉपिक्स है वो तो सारे ही है ना. बिकॉज यू कैन सी मैट्रिसेस एंड डिटरमिनेंट्स इज देयर, कॉनिक सेक्शन इज देयर, स्ट्रेट लाइंस, डेफिनेट इंटीग्रेशन एंड एरिया, है ना, सीक्वेंसेस एंड सीरीज, ट्रिग्नोमेट्री, एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स एंड कॉम्प्लेक्स नंबर्स, ऑल दीज टॉपिक्स आर ऑलरेडी इन जेई सिलेबस. सेट्स एंड फंक्शंस होता है, पीएनसी होता है, परम्यूटेशंस एंड कॉम्बिनेशंस, एलसीडी, लिमिट्स, कंटिन्यूटी एंड डेरिवेबिलिटी, ज्योमेट्री एंड पॉलीनोमियल्स. हाँ, यहाँ पे डिफरेंस आता है गाइस, द ओनली टू टॉपिक्स जो जनरली जेई के अंदर अब नहीं आते, एज सच डायरेक्टली जेई के अंदर नहीं आते, दैट इज ज्योमेट्री, दैट इज यूक्लिडियन ज्योमेट्री, नॉट द कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, है ना. कोऑर्डिनेट यहाँ पे कवर हो गया है, कॉनिक्स एंड स्ट्रेट लाइंस एंड ऑल सर्कल्स वगैरह. एंड देन द अदर थिंग इज नंबर थ्योरी, विच इज बेसिकली एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ, यू नो, आईएसआई का एक इंटीग्रल पार्ट है. 10% वेटेज आप देख सकते हो क्वेश्चंस में, एंड अदर मैथ्स ओलंपियाड के अंदर भी हम इसको बहुत रिगुलरसली टीच करते हैं. तो गाइस दीज टू टॉपिक्स, नंबर थ्योरी एंड ज्योमेट्री, एक्चुअली दीज आर वेरी रिगुलरसली टॉट इन मैथमेटिक्स ओलंपियाड एज वेल, है ना. तो ये दो टॉपिक्स ऐसे हैं विच कॉन्स्टिट्यूट ऑफ अबाउट 17-18%, है ना. इन दोनों को ऐड करोगे तो मिसलेनियस में भी कुछ क्वेश्चन होते हैं जो थोड़े मैथ्स ओलंपियाड के रिलेटेड होते हैं, तो अबाउट 17-18% का जो रेशो है वो ओलंपियाड मैथ्स का है जो कि जेई के अंदर नहीं होता है. सो एज आई वाज सेइंग, जो आईएसआई एस्पायरेंट्स हैं उन्होंने तो ये टॉपिक्स कवर कर रखे होंगे, वेयर एज जेई एस्पायरेंट्स ने ये टॉपिक्स नहीं कवर कर रखे होते हैं. सो इफ यू आर एनरोलिंग इन अवर बैच, ये दोनों टॉपिक्स भी अच्छे से कवर किए जाएंगे. सो इट विल हेल्प यू अ लॉट इफ यू आर गोइंग टू गिव द आईएसआई एग्जाम, राइट. तो ये जो दो टॉपिक्स हैं दीज आर आउट ऑफ द +1 +2 क्लास, 11th एंड 12th क्लास सिलेबस, एंड दीज वी विल बी कवरिंग इन द सेशंस एज वेल, इनके क्वेश्चंस एंड ऑल, राइट. सो आप देख सकते हो यहाँ पे प्रैक्टिकली 82-83% ऑफ द सिलेबस इज ओवरलैपिंग विद द जेई एंड आईएसआई, देयर इज अ ओवरलैप, है ना. या फिर आप ऐसा कह सकते हो आईएसआई का जो 80% 82-83% ऑफ द सिलेबस है दैट इज सेम एज जेई, सो योर मेजॉरिटी पार्ट इज कवर्ड फॉर यू, है ना. आपने कवर कर रखे हैं बेसिस, द ओनली डिफरेंस इज दीज टू चैप्टर्स, नंबर थ्योरी एंड ज्योमेट्री, जो कि हम अपने सेशंस के अंदर आपको कवर भी करेंगे, राइट. सो विल नॉट फेस दैट मच डिफिकल्टी इफ यू आर ऑप्टिंग फॉर दिस कोर्स, राइट. तो अगर आप किसी भी एक सेगमेंट में हो, लाइक यू आर प्रिपेयरिंग फॉर जेई एंड नॉट फॉर आईएसआई, तो आप कर सकते हो आईएसआई के लिए विद अ स्मॉल एफर्ट. एंड एनीवेज दिस नंबर थ्योरी एंड ज्योमेट्री दैट विल बी डूइंग विल एनीवेज इनडायरेक्टली हेल्प यू इन जेई एज वेल. ऐसा नहीं है कि उसका कोई काम नहीं है जेई के अंदर भी, वो आपको इनडायरेक्टली जेई के अंदर भी हेल्प करेंगे, राइट. ओके, दैट इज अबाउट द टॉपिक वाइज वेटेज, रादर कि क्या क्या सिलेबस ओवरलैप करता है, राइट. आफ्टर दिस गाइज एज आई सेड कि क्लास वाइज क्या क्या वेटेज है, लाइक 18.8% इज ऑफ ओलंपियाड मैथ्स जो मैंने आपको अभी बताया, लाइक नंबर थ्योरी एंड ज्योमेट्री है मेजरली इसके अंदर जो कॉन्स्टिट्यूट होता है, बाकी सब तो आपका 11th और 12th क्लास के सिलेबस के अंदर इंक्लूडेड है. सो यू कैन सी कंबाइंड दे गेट अबाउट 81.2%, राइट. सो क्लास 12th का सिलेबस 36-37% है और 44.7% 11th क्लास का सिलेबस होता है, दैट इज आईएसआई सिलेबस, राइट. सो अगर आप 11th 12th कर चुके हो, दिस कोर्स इज बेसिकली मेंट फॉर 12th क्लास स्टूडेंट्स जो भी 12th में है प्रेजेंटली और उनका सिलेबस बेसिकली कंप्लीट हो गया होगा. सो बेसिकली दे हैव कवर्ड कंप्लीट 11th एंड 12th क्लास सिलेबस, उनके लिए है. या फिर इफ समबडी इज ड्रॉपिंग एन ईयर और सो 13th क्लास में है एक तरह से कोई अगर, तो उसके लिए एक कोर्स रेलिवेंट है. दिस कोर्स इज नॉट मेंट फॉर 11th क्लास स्टूडेंट्स एज ऑफ नाउ, राइट, बिकॉज उन्होंने 12th वाली चीजें नहीं की होंगी. ऑल्दो इफ समबडी वांट्स टू लर्न इट, लाइक फिर वो है कि अगर कोई 11th क्लास का स्टूडेंट आईएसआई प्रिपेयर कर रहा है तो इस कोर्स को ऑप्ट कर सकता है, बट द थिंग इज ही माइट नॉट अंडरस्टैंड द टॉपिक्स वेयर द 12th क्लास सिलेबस इज बीइंग कवर्ड, सो ही विल हैव टू मैनेज बाय देमसेल्व्स, राइट. ओके, दैट इज द वेटेज एस्पेक्ट. एंड नाउ कमिंग टू द हाइलाइट्स ऑफ द कोर्स, कोर्स के अंदर क्या क्या होगा. एज आई टोल्ड यू गाइस देयर विल बी लाइक 28 नवंबर से स्टार्ट हो रहा है एज आई टोल्ड यू, एंड देयर विल बी 60 लेक्चर्स इन टोटल. सो एवरी डे, प्रैक्टिकली एवरी डे देयर विल बी क्लास, एंड द टाइमिंग्स वुड बी 3 PM टू 4:30 PM. सो इन केस यू हैव सम प्रायर कमिटमेंट ऑन सम डेज एट 3 टू 4:30, यू कैन बेसिकली यू नो वॉच द रिप्ले फॉर दोज डेज,
है ना, वो भी कर सकते हो इफ यू आर ऑप्टिंग फॉर दिस कोर्स। सो डेली लाइव लेक्चर्स हैं, बारिंग सम हॉलीडेज इन बिटवीन जो आती हैं, है ना, दिसंबर एंड पे कुछ हॉलीडेज होती है तो वो छोड़ दो, लेकिन बट बेसिकली इट इज गोइंग टू हैव एवरी यू विल गोइंग यू आर गोइंग टू हैव वन लेक्चर एवरी डे, ठीक है। तो ये होगा, एंड ओवरऑल इन द 60 लेक्चर्स यू विल बी ऑल्सो यू नो गिविंग 15 टेस्ट, टोटल ऑफ 15 टेस्ट, सम माइट बी पार्ट टेस्ट और फुल टेस्ट एवरीथिंग, राइट, बट टोटल 15 टेस्ट होंगे आपके विच विल गिव यू एम्पल प्रैक्टिस फॉर द अपकमिंग यू नो ISI एडमिशन टेस्ट, है ना। एंड फॉर एवरी वीक और एवरी लेक्चर, फॉर द एवरी ऑफ द 60 लेक्चर्स यू विल बी गेटिंग एन असाइनमेंट एज वेल, डेली असाइनमेंट, छोटा सा असाइनमेंट होगा जिसके लिए आपको बहुत ज्यादा टाइम नहीं देना पड़ेगा, यू डोंट हैव टू यू नो कार्व आउट टाइम फ्रॉम योर जेई एंड ऑल, इसके लिए स्पेशली जो यू कैन से 1.5 आवर का सेशन है और उसके साथ में हाफ एन आवर मे बी 1 आवर मैक्सिमम फॉर द असाइनमेंट एवरी डे, सो 2 2.5 आवर्स के अंदर आपका ISI प्रिपेयर हो जाएगा साथ साथ में, एंड अलॉन्ग साइड दैट विल हेल्प इन एनी वेज, जेई के अंदर तो सेम आता ही है तो वो हेल्प करेगा ही करेगा, सो इट्स लाइक बोथ वेज आपका यूज हो जाएगा, वो जो आप 2 2.5 घंटा रोज लगाओगे इट विल बी बेनिफिशियल फॉर यू इन बोथ एग्जाम्स ISI एज वेल एज जेई, एज जेई एस्पायरेंट्स ये ना सोचे हम इसके ऊपर 2.5 घंटा लगा रहे हैं तो हमें फायदा नहीं है कोई, तो जेई में भी वो हेल्प करेगा ही करेगा, राइट। एंड एज आई ऑलरेडी टोल्ड यू द टारगेट ग्रेड इज क्लास 12th एंड 13th, 12th क्लास स्टूडेंट्स जो भी 12th क्लास के एंड पे हैं और 13th क्लास स्टूडेंट्स लाइक यू हुआ ड्रॉपिंग इन ईयर और सो, ठीक है। सो दैट बेसिकली आपका थ्योरी पूरा कवर्ड होना चाहिए, यू शुड बी नोइंग द थ्योरी बिकॉज वी डोंट हैव द टाइम इन दी 60 लेक्चर्स टू कवर द थ्योरी पोर्शन एक्सटेंसिवली, सो हम जस्ट स्किम थ्रू करेंगे, रिवाइज करा देंगे ऊपर ऊपर से 5 10 मिनट में, और बाकी के टाइम के अंदर हम क्वेश्चन करेंगे उसके पर्टेनिंग, राइट। सो दैट विल गिव यू अ वेरी गुड प्रैक्टिस फॉर ISI एग्जाम, राइट। सो गाइज दीज आर ऑल द डिटेल्स अबाउट द कोर्स, ठीक है। सो कमिंग अबाउट द प्राइसिंग ऑफ द कोर्स, दैट इज अबाउट 5,555 रुपीज 0.55 आफ्टर डिस्काउंट, टोटल प्राइस इनिशियल प्राइस वॉज 2,000, सो आफ्टर डिस्काउंट इट इज 5,555, एंड इफ यू अप्लाई द कोड LJ प्रो, राइट, यू कैन क्लिक इट, आपको अलग से लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, डिस्क्रिप्शन के अंदर जो लिंक है आप क्लिक करोगे इट विल बी ऑटोमेटिकली अप्लाइड, सो 10% एडिशनल डिस्काउंट आपको मिल जाएगा एंड यू विल गेट दिस कोर्स, यू बी एबल टू बाय द कोर्स एट 5,000 रुपीज, ठीक है। तो गाइस 60 लेक्चर्स एंड मेनी मोर थिंग्स आर बीइंग प्रोवाइडेड टू यू इन दिस कोर्स, सो 5,000 अ वेरी नॉमिनल प्राइस अकॉर्डिंगली, है ना, जितना हमने उसके ऊपर वर्क किया है इस कोर्स के लिए, रिसर्च करके पूरे प्रीवियस पेपर्स के क्वेश्चंस भी इसके अंदर यूज किए हुए हैं, है ना, सो दैट यू गेट द प्रॉपर आइडिया एज वेल, एंड मेनी डिफरेंट कंट्रीज एग्जाम्स इज ऑल्सो यूज, सो मैथमेटिक्स वाइज आप बहुत अच्छे से कंडीशन हो जाओगे उस एग्जाम के लिए, राइट। सो दैट इज इट फ्रॉम माई एंड गाइज, सो यू नो लुकिंग फॉरवर्ड टू सी यू गाइज इन द क्लास, है ना, इफ यू ऑप्ट फॉर दिस दिस कोर्स यू विल बी एबल टू सी द सेशंस स्लाइड्स एंड ऑल वंस यू एनरोल इन दैट, राइट। ओके गाइज दैट्स इट फ्रॉम माई एंड, विल सी यू इन द क्लासेस, होप टू सी यू देयर, ओके, बाय बाय गाइज, थैंक यू फ्रॉम माई एंड, बाय बाय।